एक आम का पेड़ तेज धूप से सूखने लगता है और तेज गर्मी से उसमें आग लग जाती है। तभी एक तोता उस पेड़ को बचाने की कोशिश करता है। वो पौधे पर बहुत सारा पानी डालता है और उसका ध्यान रखता है। धीरे धीरे वो पेड़ बड़ा हो जाता है और मीठे मीठे आम लगने लगते हैं। तोता उन्हीं आमों को खाता है और पेड़ पर अपना घोंसला बनाकर रहने लगता है। समय बीतने पर तोता बहुत सारे अंडे भी देता है। लेकिन एक दिन उसी पटरी पर मेट्रो ट्रेन आ जाती है। तोता पूरी कोशिश करता है कि ट्रेन रुक जाए, मगर मेट्रो ट्रेन पेड़ से टकरा जाती है। पेड़ टूटकर बिखर जाता है और घोंसले के साथ अंडे भी नीचे गिर जाते हैं। अगले ही दिन वहीं से एक नया आम का पौधा उगाता है और उस पर छोटे छोटे फल लगने लगते हैं।